गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी विल सॉल्व एक्सरसाइज 15D, पेज नंबर 246. सो बिफोर सॉल्विंग दिस एक्सरसाइज वी शुड नो सम फॉर्मूलाज रिगार्डिंग द एरिया, हाउ टू फाइंड द एरिया. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल नो एरिया ऑफ रेक्टेंगल. एरिया ऑफ रेक्टेंगल, हाउ टू फाइंड द एरिया ऑफ रेक्टेंगल. इन द रेक्टेंगल देर इज टू, मीन्स टू अपोजिट साइड्स आर इक्वल, दैट इज वी कॉल द रेक्टेंगल. मीन्स इज अ लेंथ विल बी इक्वल, अपोजिट टू साइड्स आर इक्वल. ओके, इन दिस रेक्टेंगल देर इज अ लेंथ एंड ब्रीथ. ओके, तो हाउ टू फाइंड द फॉर्म द एरिया, एज ऑलरेडी यू हैव वी हैव डिस्कस, एरिया इज द टोटल इनक्लोज फिगर रीजन बाय एनी फिगर. सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल यू कैन राइट लेंथ इन टू ब्रीथ, मीन्स दिस लेंथ एंड ब्रीथ यू कैन मल्टीप्लाई एल इन टू बी, विच इज द एरिया ऑफ रेक्टेंगल. एल मल्टीप्लाइड बाय बी मीन्स लेंथ यू हैव टू मल्टीप्लाई बाय द ब्रीथ, सो योर दैट विल बी द एरिया ऑफ रेक्टेंगल एंड इट्स आंसर विल बी ऑलवेज इन द स्क्वायर. ओके, सेंटीमीटर स्क्वायर और मीटर स्क्वायर, बिकॉज एरिया वी आर राइटिंग इन द फॉर्म ऑफ स्क्वायर. नाउ एरिया ऑफ स्क्वायर, ओके, सो एरिया ऑफ स्क्वायर अगेन साइड इन टू साइड, टू साइड्स यू हैव यू कैन मल्टीप्लाई, सो दैट इज द एरिया ऑफ स्क्वायर. एरिया ऑफ स्क्वायर फॉर्मूला इज साइड इन टू साइड. ओके, हियर इज द एरिया ऑफ रेक्टेंगल लेंथ इन टू ब्रीथ, एज वेल एज द एरिया ऑफ स्क्वायर इज द साइड इन टू साइड. ओके, सो दिस इज टू फार्मूला इज देयर एंड बेस्ड ऑन दिस वी विल सॉल्व एक्सरसाइज 15D. फर्स्ट ऑफ ऑल ड्रॉ द फिगर्स एंड विद द डायमेंशन गिवन बिलो on a graph paper. If you have the graph paper, you can draw it on there. Find their area by counting their square. Consider the small squares, means that you have to in on this question actually you have to do on the graph paper. If you have available graph paper, you can do it. Means if there is a square paper, means like there is a grid you have to make for the 5 square, means the if the rectangle is the rectangle is like this. Okay, so it's a length is this side, so L is given 5 centimeter. Okay, and it's a breadth, means this side is given 4 centimeter. Okay, so of this shape you have to draw on the graph. Okay, then after you will see in the graph there will be small grids will be there. Okay, so you can see there will be some grids will be there. Okay, some grids will be like this, small grids will be on this graph paper. It okay, and it will be divided like this. So you have to count this, how many grids are there, like 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, likewise how many grids are there, this square grids are there, you have to count and that will be the area. Okay, so that you have, you can see on the page number 247 in your book, there is a how to do this, there is given in page number 247. In this way you can do, in that way you can do, or this is the one method by the help of the graph you can do, or you can do by the formula also. What is the formula? So the area of rectangle, okay, area of rectangle, what is the value of area of rectangle, L into B, the formula, area of rectangle is to length into breadth. So you can see length is given 5 and breadth is given 4. Okay, so this L you can write here, L is given 5 centimeter and breadth is given 4, so 5 4 are 20, so you can write here 20 and it is in the centimeter, so write centimeter and square, don't forget to mention this square. So its area is 20 centimeter square, whose area, this rectangle. Okay, and if you the same question you will do on the graph paper, so you can count, so this total number of squares, small boxes will be total 20 boxes will be there, you will count 1 2 3 4 5 6 7, so total 20 will be there, so you can do it on the graph paper same. Okay, this is for the square, sorry, for the rectangle. Now this is for the square, its the side is given 8. So eight means square, means what, this is the one square will be there whose dimension is given, this is the number 1, this is number D. Okay, so 8 centimeter its length, as well as this all the sides will be 8. So same thing you have to do on the graph paper also, this grid will be there and you have to count how many total this is small square box are there. Okay, this is the one method, so you have to do by this like this. And another method, or you can do another method is there, you can write the area of square which is equals to side into side. What is the area of square? Side into side. Okay, so what is the value of side is given, already it is given 8 centimeter, so you can write it 8 into 8, so 8 into 8 it is 64, and always area it is given in centimeter and area is always in the square, so its answer will be 64. Okay, 64 centimeter square. And also whenever you will do in the graph, so you will count the how many total counting, it will comes the 64. Got it? Total will be 64.
नाउ नेक्स्ट वी सॉल्व क्वेश्चन नंबर टू. फाइंड द एरिया ऑफ रेक्टेंगल. डायमेंशन इज गिवन. सपोज क्वेश्चन नंबर वन वी विल सॉल्व. इसे डायमेंशन इज गिवन 25 × 10. सो वी विल सॉल्व दिस क्वेश्चन नंबर 2A. ओके, इन दिस क्वेश्चन इज गिवन 25 cm × 10 cm. ओके, इट मीन्स दिस डायमेंशन, इट मीन्स दिस इज द एल एंड दिस इज द बी. ओके, दिस इज नथिंग बट दिस इज एल, दिस इज बी. इट मीन्स एल इज गिवन योर 25 cm एंड बी इज गिवन योर 10 cm. ओके, सो यू हैव टू फाइंड द एरिया ऑफ रेक्टेंगल. सो नाउ यू कैन राइट द फॉर्मूला ऑफ द एरिया ऑफ रेक्टेंगल. ओके, यू कैन राइट द एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल विच इज इक्वल्स टू एल इंटू बी, एल इंटू बी. नाउ एल वैल्यू इज गिवन 25 cm मल्टीप्लाइड बाय 10 cm. ओके, नाउ दिस यू विल मल्टीप्लाई, यू विल गेट 250 एंड सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर इट विल बी सेंटीमीटर स्क्वायर. ओके, सो योर आंसर इज 250 cm स्क्वायर. ओके, सो लाइकवाइज यू कैन डू दिस. डायमेंशन इज गिवन एल इंटू बी. ओके, दिस यू कैन सी वंस अगेन, दिस डायमेंशन इज गिवन एल इंटू बी. सो दिस इज एल एंड बी एंड पुट इन द फॉर्मूला एंड गेट द आंसर. ओके, नाउ नेक्स्ट यू कैन सी. नाउ नेक्स्ट नंबर 3, फाइंड द एरिया ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग स्क्वायर हुज डायमेंशन इज गिवन. सो सेम फॉर दिस लाइक नंबर बी, स्क्वायर इज गिवन. ओके, नंबर 3 इट्स अ डायमेंशन ऑफ स्क्वायर मीन्स नंबर बी इज गिवन. सो इट्स अ साइड इज गिवन, साइड ऑफ द स्क्वायर इज गिवन. व्हाट इज द फर्स्ट बी नंबर 15 cm इज गिवन. सो नाउ यू कैन राइट द एरिया ऑफ स्क्वायर, एरिया ऑफ स्क्वायर विच इज इक्वल्स टू साइड इंटू साइड इंटू साइड. ओके, सो साइड इंटू साइड, सो इट मीन्स 15 cm मल्टीप्लाइड बाय 15 cm. ओके, सो 15 × 15 यू विल गेट 225 एंड दिस इज सेंटीमीटर एंड डोंट फॉरगेट टू मेंशन द स्क्वायर. ओके, सो 225 cm स्क्वायर. गॉट इट? सो दिस इज योर आंसर. सो इन दिस वे यू हैव टू डू, सिंपली यू राइट द फॉर्मूला एंड मल्टीप्लाई इट. गॉट इट? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन सी, द नेक्स्ट क्वेश्चन द लास्ट वन, दिस वन, फिल इन द ब्लैंक्स ऑफ अ रेक्टेंगल. सो दिस इज द रेक्टेंगल एंड यू हैव टू डू इट. सो हाउ यू विल डू? सो हियर इज एरिया इज गिवन इन द एंड लेंथ इज नॉट गिवन एंड ब्रीथ इज गिवन. सो यू कैन डू दिस क्वेश्चन नंबर, दिस सेम क्वेश्चन. सो हियर यू कैन राइट फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर द थिंग्स गिवन. सो नंबर ए, फोर नंबर 4A. सो फर्स्ट ऑफ यू राइट द गिवन. तो गिवन इज द एरिया इज गिवन, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज गिवन. राइट लाइक दिस, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज गिवन. सो व्हाट इज द एरिया इज गिवन? 54 cm स्क्वायर. ओके, एंड लेंथ इज गिवन? नो. सो राइट देयर इज लेंथ इज वी हैव टू फाइंड. सो राइट द व्हाट साइन. एंड व्हाट इज द ब्रीथ? ब्रीथ इज गिवन 9 cm. सो राइट हियर 9 cm. ओके, देन नाउ राइट द फॉर्मूला. देन व्हाट यू हैव टू राइट? यू हैव टू राइट द फॉर्मूला, फॉर्मूला ऑफ द एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल, एरिया ऑफ ए रेक्टेंगल. सो व्हाट इज द एरिया ऑफ रेक्टेंगल? एल इंटू बी. नाउ व्हाट इज, व्हाट आर द वैल्यूज गिवन? सो पुट देयर. सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल इट इज ऑलरेडी गिवन, सो यू कैन चेक दैट दिस इज द एरिया ऑफ रेक्टेंगल इज गिवन 54 cm स्क्वायर. सो राइट देयर 54. ओके, नाउ दिस साइड यू कैन चेक दैट इट इज गिवन, दिस एल इज गिवन. नो, एल इज नॉट गिवन. सो राइट एल, सेम. बी इज गिवन 9. सो राइट 9. सो नाउ व्हाट यू हैव टू डू, व्हेन दिस 9 विल कम दिस साइड इट विल बी डिवाइडेड. ओके, बिकॉज हियर इज इन द मल्टीप्लीकेशन. सो सिंपली यू कैन राइट एल इक्वल्स टू 54 divided by 9. सो हियर इट विल बी 6 एंड दिस 6 इज एक्चुअली एल इक्वल्स टू 6 cm बिकॉज वी आर मेजरिंग लेंथ एंड ब्रीथ इन द सिंपल मीटर्स एंड सेंटीमीटर. सो योर एल इस वैल्यू विल बी 6 cm. ओके, जस्ट सी इट वंस अगेन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट द इस वैल्यूज, ऑल द वैल्यू, वट आर द वैल्यूज इज गिवन. फर्स्ट यू राइट डाउन, देन आफ्टर यू कैन सॉल्व इट. ओके, सो देन आफ्टर नाउ यू कैन सॉल्व द रेस्ट क्वेश्चन ऑल्सो. एरिया इज गिवन लाइक सम्स, विच वन इज गिवन. सो यू कैन सिंपली यू कैन डिवाइड दिस वन. ओके, सिंपली इट विल डिवाइडेड बाय दिस. सो यू कैन फाइंड दिस एंड सॉल्व एक्सरसाइज 15D. गॉट इट?